गुड डे स्टूडेंट्स, माय नेम इज डॉक्टर शेफाली दहिया। आई एम वर्किंग एज पीजीटी केमिस्ट्री एट GSSS काटरपुरी गुड़गांव। आर सब्जेक्ट मॉडरेटर इज डॉक्टर ज्योति अरोड़ा। शी इज वर्किंग एट SCRT गुड़गांव। सो टुडे स्टूडेंट्स विल टेक क्लास 12 पार्ट 4 ऑफ लेसन एल्डिहाइड कीटोन्स एंड कार्बोक्सिलिक एसिड्स। यूनिट 12 Part 4. So in this part we'll take chemical reactions of carboxylic acids that are divided into various subparts. The very first is due to the cleavage of OH bond. Second is cleavage of COOH bond. The third involves the reaction due to the COOH group, and the last is the substitution reaction in hydrocarbon part. Fine. So step by step, one by one, we'll take every. The very first is the reaction involving cleavage of OH bond. Mean to say, carbonyl group ke andar, carbonyl group, beta maine alag se draw nahi kiya, but look, this is COOH. तो जो हमारा OH है, इस बॉन्ड का ब्रेक होना, मीन टू से प्रोटोन का रिलीज होना, वो वाली रिएक्शंस जो हैं वो अब हम देखेंगे। द वेरी फर्स्ट इज द एसिडिटी। एसिडिटी मीन टू से जितना रेडिली प्रोटोन हमारा रिलीज होता है उतना ही अच्छा एसिड होता है। फाइन, तो सबसे पहले जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं, जब उनका H प्लस रिलीज होगा वो किस कंडीशन में होगा? व्हेन दे विल बी मिक्स्ड इन द water, the hydronium ion will be formed with the loss of proton from the carboxylic acid and the formation of carboxylate anions. This carboxylic anions, you can see I have written in the square bracket students here. In this carboxylate anions, there are two oxygens, and either of the two have the negative or the double bond, so the resonance will take place, and we can say that the whole electron cloud is delocalized between the three atoms, that is oxygen, carbon as well as oxygen. Fine, so this is the highly resonating functional group with the resonance between these, and this conclude to the stability of the anion, that is the carboxylate anion. Now coming to the acidic behavior of the carboxylic acid, from which it is more and from whom it is less acidic in nature. Now the very first thing is carboxylate anion is greater in stability than the carboxylic group. Why? Because it contributes the H positive, the proton, and forms the carboxylate anion. We can see it from the above reaction, right? So this is the reason why the carboxylic acid is behaving like a acidic character, is acidic in nature. Fine, jitna readily dega utna acha hamara acid hoga. Now moving to the next point, the carbonyl carbon of carboxylic acid, carboxylic group, is less electrophilic than that of aldehyde and ketone. Kyun? Because of the resonance. Ketone ke andar hamare paas C double bond O hai, wahan koi resonance nahi hoti. In fact, one of the site is polar negative and the other is polar पॉजिटिव, जिसको हम इलेक्ट्रोफाइल साइट कहते हैं, जहां पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है. फाइन, द नेचर, दैट इज द रेजोनेटिंग नेचर ऑफ द एनायन, पुट्स अ पार्शियल पॉजिटिव चार्ज ऑन द हाइड्रोक्सिल ऑक्सीजन एटम, रिजल्टिंग इन मोर एसिडिक नेचर ऑफ दैट एल्कोहल. और हमारा जो रिमूव हो जाता है, हमारा एल्कोहल जो है उसका जो एसिडिक नेचर है उससे ज्यादा हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड का एसिडिक नेचर है, क्योंकि वहां पर भी एल्कोहल में भी OH बॉन्ड है एंड हमारा एसिड में भी OH बॉन्ड है, बट एसिड का रेडिली रिलीज हो जाता है. व्हाई? बिकॉज ऑफ द रेजोनेंस. व्हाइल एल्कोहल के अंदर ऐसी कोई चीज नहीं है, कोई रेजोनेंस नाम की कोई चीज नहीं है, तो इट इज लेस एसिडिक एंड व्हाइल द एसिड इज मोर. ओके, इसको हम वैसे भी बोल सकते हैं कि एल्कोक्साइड आयन जो होते हैं वो एल्कोहल से लेस स्टेबल होते हैं, बिकॉज वहां टेंडेंसी टू रिलीज द प्रोटोन क्या है, कम है. सो
they are less acidic. Okay, now carboxylic acids are stronger than phenols. ये एक बहुत important topic है. Why? Because phenols के अंदर resonating structures ज्यादा हैं. तो हम कहते हैं कि जब भी phenol का ion बनता है, that is the phenoxide ion, और उसकी जितनी ज्यादा resonating structure है तो उसकी resonating energy ज्यादा होगी और उसको acidic होना चाहिए more than the carboxylic. क्यों? क्योंकि carboxylic के अंदर only two हमारे क्या हैं? स्ट्रक्चर्स हैं, राइट? तो हम इस डिस्पाइट ऑफ दिस वी कैन से कि जो हमारा रेजोनेंस है फिनोक्साइड आयन के अंदर वो लिमिटेड है हमारे रिंग के अंदर एंड इट इज आल्सो टू द माइनर कंट्रीब्यूटिंग साइट्स दैट इज इट इज शोइंग हियर at para, at ortho, right? So this is the minor resonating contributing structures, while on the left hand side you can say there are only two resonating structures and more of the charge is localized on the oxygen of the phenoxide, right? So we can say that despite of the more resonating structure, phenol still is a less acidic in nature, less acid, while carboxylic acid. Fine. As for the convenience, scientists have prepared a scale, जैसे pH scale है, right? 11th में हमने जो lesson किया था, lesson 7, equilibrium, उसके अंदर ionic equilibrium में I hope कि all of you remember कि हमने pH किया था, fine? तो यहाँ पर हमारे पास क्या है K values and KB values भी की थी. The strength of acid जो है वो हमारा pKa values define करती हैं, right? Strong acid की pKa value less than 1 है. I have given it here कि जो strong acid है उसकी pKa value less than 1 है. और जो weak होते हैं उसकी क्या होती है? उसकी हमारी extremely weak की क्या होती है? Greater than 15 होती है, fine. In between हमारे जो acids हैं, they are moderate as well as weak acids, fine. तो table हमारे को tabular form के अंदर मिलती है, जिसके अंदर we can easily depict कि which one is less and which one is more acidic in nature. Now comes the effect of substituents on the acidity of carboxylic acids. इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन सा होता है जो कि हमारे फंक्शनल ग्रुप से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है, फाइन? तो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो क्या करता है, कार्बोक्सिलेट एनायन जो होता है उसको स्टेबलाइज करता है एंड इट स्ट्रेंथन्स द एसिड, राइट? मोर ऑफ द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी द इलेक्ट्रॉन क्लाउड विल बी शिफ्टेड टुवर्ड्स द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप एंड इट डू व्हाट it stabilize the carboxylic acid by the conjugate base through delocalization of the negative charge via the inductive or the resonance effect. In case of electron donating groups, what happens? Electron donate करता है towards the functional group. Functional group के पास पहले से ही already electron density ज़्यादा है. It is what? It is destabilizing actually the anion and weakens the acid. Fine. So this is the effect of substituents. Now come to the very example I have given here. It depicts what? हमारे को यहाँ पर acidic acid given है जिसका pKa value 4.74 है and it is moving toward the trichloroacetic acid. अब step by step हम इसको देखते हैं which one is more acidic and how. सबसे पहले हमें सबसे simple वाला acetic acid दिया हुआ है जहाँ पर only CH3 methyl group is attached. Moving to one substituted with a halogen that is chloroacetic acid, हमारा जो acid pKa value है वो decrease कर जाती है. Mean to say this is strong acid. Okay, कैसे strong acid है? Chloride ने क्या किया है? एक chlorine ने क्या किया है? Electron withdraw किया है from the functional group. जो बीच में alpha carbon आया ये उससे attach है. इसके through one I effect fourth carbon तक होता है, right? तो ये second carbon
सेकेंड प्लेस के ऊपर हमारा क्लोरीन है एंड इट इज अ इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप. सिंगल इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप का 2.8 का इफेक्ट है. जब हम टू इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप देख रहे हैं दैट इज डाइक्लोरो नेक्स्ट के अंदर तो द पीके वैल्यू कम्स आउट टू बी 1.26 व्हाइल इन द केस ऑफ थ्री द पीके वैल्यू इज रिड्यूस टू 0.64. मीन टू से मोर ऑफ द इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जो है विल एड टू द एसिडिक नेचर ऑफ द आयन. राइट, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप है उतना ज्यादा एसिडिक है जो हमारे को टर्म पीके वैल्यू से भी क्लियर हो रहा है. राइट, वन मोर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू शो. द एग्जाम्पल इज कंसर्न विद द एरोमेटिक रिंग्स. नाउ लुक हियर, हमारे पास OCH3 मीन टू से मिथॉक्सी ग्रुप अटैच्ड है एट द पैरा पोजीशन टू व्हाट टू द एसिड. तो जो मिथॉक्सी ग्रुप है दैट इज व्हाट दैट इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप. इट इज डोनेटिंग एक्चुअली द ग्रुप टू द एरोमेटिक रिंग एंड द बेंजोइक एसिड इनफैक्ट. राइट, तो इससे क्या होता है तो हमारा जो फंक्शनल ग्रुप है दैट बिकम्स अनस्टेबल एंड इट इज लेस एसिडिक. दिस इज एज वेल गिवन बाय द पीकेए हायर पीकेए वैल्यू व्हिच इज 4.46 हियर. देन इज द बेंजोइक एसिड विद द पीकेए वैल्यू 4.19. इट शोज दैट देयर इज नो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप. There is no electron donating group, so the value is 4.19. With the electron donating group, the value increases, mean to say weak acid ban jayega. Fine. Now moving towards the lower values of pKa, you make it a point कि जैसे जैसे हमारी पीके वैल्यू कम हो रही है हम हमारा जो फंक्शनल ग्रुप है द नाइट्रो ग्रुप वो क्या कर रहा है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है फ्रॉम द रिंग एंड मेकिंग द फंक्शनल ग्रुप मोर स्टेबल एंड स्ट्रेंथनिंग द एसिड एंड हेंस द स्ट्रॉन्ग एसिड इज द वन विद द ऑर्थो नाइट्रो ग्रुप. ओके, सो दिस इज व्हाट दिस इज कॉरेस्पॉन्डिंग टू द पीके एज वेल एज द इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूएंट्स ऑन द एसिडिटी ऑफ द कार्बोक्सिलिक एसिड्स. The next I want to show you the direct attachment of group. For example, there is some phenyl or vinyl group attached to the carboxylic acid. It increases the acidity. How come? Because it decreases the expected resonating effect due to greater electronegativity of sp2 hybridized carbon which to which the carbonyl carbon is attached. To I want to say ki carbonyl carbon se directly jo functional group attached hai, for example hum yahan dekh sakte hain jo hamara yahan par phenyl group hai aur yahan jo hamara methyl group hai from above inki pk value kitni vary kar rahi hai 4.74 and this is 4.19. so kiski zyada hai jahan par hamara phenyl group hai. Fine, it is what it is increasing the acidity. The presence of electron withdrawing group on the phenyl of aromatic carboxylic acid increases the acidity while electron donating group decreases the acidity. Right, reactions with the metals. एसिड जब भी मेटल के साथ रिएक्ट करेगा तो एच बॉन्ड प्रोटोन रिमूव होगा और हमारे पास सोडियम मेटल है तो Na प्लस, Mg है तो ट्वाइस हो जाएगा, जिंक है तो भी ट्वाइस हो जाएगा. इट इज ट्रू फॉर एलिफेटिक एज वेल एज द एरोमेटिक कंपाउंड्स. ओके, विद द लिबरेशन ऑफ हाइड्रोजन. वी नो एसिड के साथ जब मेटल रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस तो लिबरेट होती है. दो ये मिनरल एसिड से वीकर है तो स्टिल दे आर एसिड्स तो हाइड्रोजन लिबरेट होगी. रिएक्शन विद कार्बोनेट्स एंड बाइकार्बोनेट्स. कार्बोनेट बाइकार्बोनेट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड लिबरेट होगी, डीकार्बोक्सिलेशन होगी सिंपल. उसके बाद है रिएक्शन विद एल्कलीज. आई एम टेकिंग NaOH एल्कली ओवर हियर, KOH वगैरह दे आर ऑल एल्कली. क्या बनेगा? सोडियम कार्बोक्सिलेट. ओके, द नेक्स्ट इज द रिएक्शन इन्वॉल्विंग द क्लीवेज ऑफ CoH बॉन्ड. मीन टू से कौन सा बॉन्ड?
राइट हैंड साइड में आए ये वाला बॉन्ड, राइट। तो जब हमारा COH बॉन्ड ब्रेक होगा तो हमारे पास नंबर ऑफ रिएक्शंस हैं, वो कौन कौन सी हैं वो देखते हैं। फाइन, द वेरी फर्स्ट इज फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड। फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड कब है? इन द प्रेजेंस ऑफ मिनरल एसिड्स, जब हम हीट करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो दो मॉलिक्यूल है एसिड के वो एनहाइड्राइड फॉर्म करेंगे विद द रिलीज ऑफ H2O। फाइन, मतलब जो H है, जो प्रोटोन है वो रिमूव हो जाएगा एंड वी विल गेट व्हाट, एनहाइड्राइड। देन कम एस्टेरिफिकेशन, ये हम 10th में करते हैं बार बार। एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन इन क्लास 10, फ्रूटी स्मेल वाली रिएक्शन जो सेपोनिफिकेशन की ऑपोजिट थी, की है हमने सब ने। व्हाट हैपेंस हियर कि अल्कोहल्स लेंगे और एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे, द का एसिड एंड अल्कोहल विल फॉर्म एस्टर। Then comes what? Reaction with PCl5, PCl3 and SOCl2. All of these give the simple OH replacement by Cl. In sab ke andar Cl hai, toh Cl sahi, right? Toh humare pas kya hai? OH ki place pe Cl add ho jayega. जो यहाँ पर ये तीनों हैं PCl3, PCl5, SOCl2, उसमें हम SOCl2 को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। Why? Because जो बाई प्रोडक्ट्स ऑफ द रिएक्शन है थायोनिल क्लोराइड के, वो गैशियस हैं एंड दे एस्केप इन द रिएक्शन मिक्सचर, मेकिंग द प्योरिफिकेशन ऑफ द प्रोडक्ट इजियर। फाइन, देन कम्स द रिएक्शन विद अमोनिया। अमोनिया इज NH3। अमोनिया की रिएक्शन सबसे पहले हम उसको क्या करते हैं, ऐड करते हैं। अब क्या करेंगे, हीट करेंगे एंड इट विल फॉर्म एसीटामाइड। एसीटामाइड मीन टू से व्हाट? एसीटामाइड इज अ डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप विद CONH2। फाइन, दिस इज ट्रू फॉर एलिफेटिक एज वेल एज एरोमेटिक। बेंजामाइड बनेगा एरोमेटिक में और एलिफेटिक में एसिटामाइड बन रहा है, राइट। द नेक्स्ट इज रिएक्शन इन्वॉल्विंग COOH ग्रुप। COOH ग्रुप मीन टू से जो हमारा कार्बन कार्बन बॉन्ड है वो ब्रेक करेगा, वो तो बहुत बड़ी बात है, वहां पर जो रिएक्शन होगी वो कैसे होगी। फाइन, नाउ द वेरी फर्स्ट इज रिडक्शन। ब्रेक नहीं करेगा, रिएक्शन हमारी फंक्शनल ग्रुप के ऊपर हो रही है। ओके, तो हमने जो लिखा है इन्वॉल्विंग लिखा है, क्लीवेज नहीं लिखा, नोटेड डाउन। हम किसकी बात कर रहे हैं, COOH ग्रुप की रिडक्शन की। तो रिडक्शन के लिए आई टोल्ड यू सबसे अच्छा रिड्यूसिंग लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। दूसरा मैंने आपको बताया था सोडियम बोरोहाइड्रेट, बट इट इज नॉट गोइंग टू रिड्यूस कार्बोनिल ग्रुप, राइट। तो हमें क्या लेना है, इसकी प्लेस पे डाइबोरेन। डाइबोरेन इज B2H6। ओके, द रिएक्शन इज सेम, हमारे को अल्कोहल मिलेगा एसिड्स। डीकार्बोक्सिलेशन, डी मीन टू से रिमूव, कार्बोक्सिल मतलब CO2। तो जब हम रिमूव करेंगे डीकार्बोक्सिलेशन कहेंगे उसको, और वो कब करेंगे, वो हम करेंगे सोडा लाइम और थोड़ा सा उसको हीट करेंगे रिएक्शन को। फाइन, तो व्हाट विल हैपन, द एसिड चेंजेस इनटू हाइड्रोकार्बन, दैट इज दिस CO2 विल बी रिमूव्ड, रिड्यूस्ड, मीन टू से डी, मीन टू से CO2 विल इवॉल्व एंड वी विल गेट ओनली RH ओवर, राइट। नाउ लुक, हमारे पास एक और रिएक्शन है जिसको हम बोलते हैं कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस मीन टू से देयर इज समथिंग टू डू विद द एनोड एंड कैथोड एंड करंट। फाइन, तो बिल्कुल वैसा ही होगा। हम क्या करते हैं, एल्कली मेटल सॉल्ट्स जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड्स के हैं, उनका इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं इन एक्वस सॉल्यूशन, राइट। एक्वस सॉल्यूशन में कर रहे हैं तो क्या है, जब हम मैकेनिज्म नोट करें आप, जब हम आयनाइजेशन देखेंगे तो वील है व्हाट, एसिड की आयनाइजेशन एंड वाटर की आयनाइजेशन, वील गेट व्हाट, वी गेट RCO नेगेटिव एंड H पॉजिटिव, नेगेटिव एंड H पॉजिटिव।
पॉजिटिव विल गो टू द कैथोड, कैथोड पे उसे इलेक्ट्रॉन मिलेंगे बिकॉज नेगेटिव होता है कैथोड, कैथोड नेगेटिव है तो इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन है, राइट तो वो क्या बनेगा, हाइड्रोजन इज इवॉल्व्ड एट द कैथोड, जो नेगेटिव है वो किधर जाएगा, दैट विल गो टू द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एंड द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड इज एनोड. नाउ हियर व्हाट विल हैपन विद द इलेक्ट्रोलिसिस, द एल द आर एट एनोड, द आर विच इज फ्रॉम द एसिड इज बॉन्डेड विद द other are from the same acid and CO2 will be liberated at the anode. Now यहाँ तो बड़ी important बात आ गई है, बड़ी important बात ये आ गई है कि जो हम acid, एक ही acid लेंगे तो जो हमारे R और R हैं वो double होंगे. Fine. जो हमारा हाइड्रोकार्बन है दैट विल बी ट्वाइस द नंबर ऑफ द कार्बन एटम्स प्रेजेंट इन द राइट कौन से वाले, फंक्शनल ग्रुप से अलग, माइंड इट फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन नहीं काउंट कर रहे हम, यहाँ पर कौन सा वाला काउंट कर रहे हैं, ओनली दिस वन, वी आर नॉट काउंटिंग फंक्शनल ग्रुप. अब क्या होगा कॉलबेस के अंदर, अगर हम मिक्सचर ले लें तो, मिक्सचर ले लेंगे तो फिर मिक्सचर वाले कंपाउंड ही बनेंगे, इसलिए वी हैव टू टेक एंड वी हैव टू मेक इट अ पॉइंट कि हमारे को सेम लेना है. मिक्सचर बनेंगे तो फिर सेपरेट कैसे करेंगे, राइट तो कॉलबेस प्रोसेस के अंदर ये इसके एडवांटेजेस मान लो कि ट्वाइस है, वील कम टू नो इजीली कि हम फटाफट ट्वाइस वाला बना सकते हैं, डिसएडवांटेजेस भी ले सकते हैं, वी कैन ओनली मेक इवन नंबर ऑफ हाइड्रोकार्बन, वी कैन नॉट मेक ऑड नंबर ऑफ हाइड्रोकार्बन. फाइन मूविंग टू नेक्स्ट, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. सब्स्टिट्यूशन का क्या मतलब था, सब्स्टिट्यूट करना, एक चीज को हटाना दूसरी चीज को वहां ऐड ऑन करना, द वेरी फर्स्ट एंड वेरी नाइस नेमली नेम्ड एज हेल्वोल्ट्ज़ार्ट-ज़िंस्की रिएक्शन, जिसको हम एच वी जेड रिएक्शन कहते हैं, हेल्वोल्ट्ज़ार्ट-ज़िंस्की रिएक्शन एंड इट इज एच वी जेड, मोर फेमस एट एच वी जेड रिएक्शन. सिंपल हेलोजिनेशन रिएक्शन है ये कार्बोक्सिलिक एसिड की, हैविंग अल्फा हाइड्रोजन. अब हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन है, हमें तो पता है अल्फा हाइड्रोजन कहाँ है, कहाँ है, ये रहा अल्फा कार्बन पे. क्या हुआ यहाँ पर, जब हम हेलोजन को, X is any हेलोजन, क्लोरीन और ब्रोमीन, रेड फॉस्फरस की ट्यूब में से पास करेंगे, मतलब हेलोजन जो है रेड फॉस्फरस के साथ रिएक्ट करेंगे तो इट विल give on hydration, it will give a complete compound that is alpha halocarboxylic acid. Alpha position का hydrogen removed है और वहाँ पर हमारे पास क्या है, halo chloro है या फिर bromo. This is what, this is HVZ reaction. It is small amount of red phosphorus लेनी है alpha halocarboxylic acid के लिए, okay? The next is ring substituted. Ring substituted का मतलब क्या है कि हम हाइड्रोजन को रिंग में से हटाएंगे और वहां पर हेलोजन को ऐड करेंगे, या फिर हम नाइट्रोजन को ऐड करेंगे, या फिर हम सल्फर को ऐड करेंगे. Mean to say it's simple substitution of aromatic carboxylic acid, right? So the carboxylic acid act as deactivating or metadirecting group. Mean to say कब, जब नाइट्रेशन होगी, हेलोजिनेशन होगी. Why? क्योंकि जो हमारा COOH है, I told you a specific thing, ये क्या करता है, it deactivates, right? तो हमारे पास क्या है, मेटापोजिशन पे हेलोजन ऐड होगा और मेटापोजिशन के ऊपर ही नाइट्रो ग्रुप ऐड होगा, okay? ये ऐसे है ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग. हाँ जी, अब हम आ गए असाइनमेंट पे. होपफुली सब बच्चों को असाइनमेंट अच्छे से आ जाएगी. ऑल ऑफ यू आर एबल टू डू दिस. फर्स्ट वाले के अंदर देखो कौन सा एसिड है जो कि स्ट्रॉन्गर है, CH3COOH, CH2FFCOOH. तो यहाँ पर F सब्स्टिट्यूटेड है और F क्या करता है, इलेक्ट्रो डेंसिटी को अपनी तरफ, हाँ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, ठीक है. तो क्या करेगा ये, इलेक्ट्रॉन
को जो फंक्शनल ग्रुप है उसको स्ट्रेंथन करेगा एंड इट विल बी मोर एसिडिक. द नेक्स्ट इज फ्लोरीन है और राइट वाले के अंदर क्लोरीन है. फ्लोरीन ज्यादा करता है, क्लोरीन ज्यादा करता है, राइट. उसके अकॉर्डिंगली हमारा एसिडिक है. नेक्स्ट कम्स इज व्हाट, फिनोक्साइड आयन. आई टोल्ड यू कि उसके नंबर ऑफ स्ट्रक्चर्स ज्यादा है बट जो काम आ रहे हैं वो सिर्फ कार्बोक्सिलिक के आ रहे हैं. व्हाई? बिकॉज जो कार्बोक्सिलिक एसिड का है ग्रुप और जो कार्बोक्सिलेट आयन एनायन है उनमें दोनों में रेजोनेंस हो रही है एंड दे बोथ आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू द एसिडिक नेचर. वाइल फिनोक्साइड के अंदर जो रेजोनेंस हो रही है उसके अंदर ऑक्सीजन के ऊपर ही हमारा लोकलाइज्ड चार्ज है, वाइल जो रिंग है उसके ऊपर हमारा जो चार्ज है वो यूज नहीं हो रहा. मतलब रेजोनेंस तो हो रही है लेकिन वो हमारे काम नहीं आ रहा, तो हमारा फिनोल जो है वो कम एसिडिक है. फाइन, राइट द फॉलोइंग रिएक्शन. द वेरी फर्स्ट इज HVZ रिएक्शन, आई टोल्ड यू जस्ट नाउ. द नेक्स्ट इज डी कार्बोक्सिलेशन. इसके अंदर आप कॉल्बेस इलेक्ट्रोलिसिस भी लिखेंगे. फाइन, उसके बाद है रिडक्शन. रिडक्शन भी आपको कौन कौन सी कराई है नोट करें. यस, वो वाली रिएक्शंस लिखनी है डी. और रिडक्शन के अंदर ये भी बताना है कि कौन से वाले के साथ नहीं होगी और किसके साथ रिडक्शन होगी. देन कम्स द हेलोजिनेशन. हेलोजिनेशन के अंदर दो HVZ है लेकिन अदर नॉर्मल हेलोजिनेशन के अंदर आपको एलिफेटिक एरोमेटिक दोनों कंडीशंस की हेलोजिनेशन करके शो करनी है. फाइन, हैव अ नाइस डे. होपफुली रिएक्शन सबको समझ आ गई. कार्बोक्सिलिक के तो बहुत सिंपल है, एसिडिक नेचर का आप जरूर करें. ऑल द बेस्ट, हैव अ नाइस डे.